बारिश ने मुंबई वासियों का जनजीवन रोक दिया। 7, 8, 9 और 10 जुलाई 2018 की बारिश ने फिर एक बार इतिहास बना दिया। आइए देखते हैं मुंबई की बारिश का नजारा वीकेंड न्यूज के साथ। सुशील कुमार, मैं यहाँ मुंबई की मरीन से बात कर रही हूँ। आप लोगों को जिस बारिश का इंतजार था वो आखिर में आ चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ लोगों की भीड़ बढ़ चुकी है, तो हमने सोचा क्यों ना हम हमारे न्यूज़ यहीं से शुरू करें। और अनगिनत मुश्किलें और चारों ओर पानी ही पानी, मानो समुद्र रास्ते पे आ गया हो। ग्लास ओपन करा सांग, ग्लास ओपन करा सांग। ग्लास ओपन करो, ग्लास ओपन करो, पूरा फुला ओपन कर, पूरा ओपन कर, नहीं तो मरेगा। Oh my God! Shit! ए ना लास्ट टाइम जैसे गियर मत चेंज कर। अरे रिक्षा जाते रिक्षा चालली आहे ना। उतरायला पाहिजे। मला पण असं वाटलं उतरून त्याला उडण बघत की नाही ना, हे उभे राहिला ते उधर खड़ी है, उसको ऊपर चढ़ाएगा। उधर से गुजरे, चढ़ा दिए बस भाई उधरिए। काम हुआ ऐसे जो है ना, जो पिया आदमी रहेगा ना भाई, वही शरत रहेगा।
ಇಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಹಾಕಿ ಕರೆಂಟ್ कहाँ पर अपने यहाँ? हाँ यहाँ पर इजाजत किसने दिया? कहाँ पर? ಇಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಹಾಕಿ ಕರೆಂಟ್ जीवन रुक सा गया। मुंबई की लोकल ट्रेन थम सी गई और अंधेरे स्टेशन के पास वाला ब्रिज भी गिरा। जिवंत आहे तो बघ. अरे हा काय छत्री डोकं दिसतंय बघ. दिसला? दोघं पण जिवंत आहे. तो पण हलतोय. त्यांना बोल, साहेबांना बोल. त्यांच्यात मोबाईलची आई झवली माझ्या. भिजलाय मोबाईल. ए चल मागे चल. हा बघ देखवतो. हा बघ इकडे डोकं दिसतंय बघ त्या छत्रीच्या तिथलं. त्याचा एक हात दिसतोय तो पांढरा. पांढऱ्या छत्रीच्या खाली बघ डोकं का काहीतरी दिसतंय. समोर समोर पांढरी छत्री बघ. तिच्या तिथे हात दिसतोय बघ वर काढून. तो बघ एक आणि हा बघ एक इथे पडलाय आतमध्ये. नीचे पोलीस वाला. अरे पावड्या पाडतोय यार तू. वो छाता में देखना दिख रहा है. ये पुलिस गेलाय. अरे पावड्या पाडतोय यार तू. दिख रहा क्या? अरे क्या छाता में देखना भाई. छाता में देखना दिख रहा है. छाता और एक ऑरेंज छाता है इधर. ये पुलिस गेलाय. हाँ हाँ चला रे. देखिए ये मुंबई की हालत देखिए. आप समझ सकते हो कि मुंबई वासी कैसे रहते हैं. मुंबई डूब चुकी है फिर भी किसी को परवाह नहीं है. एक गरीब ड्राइवर जो हमेशा चलाता रहा है गाड़ी, सदियों से चला रहा है, पगार नहीं है फिर भी काम पे जा रहा है. काम पे जा रहा. देखो इसकी ईमानदारी को अवार्ड देना चाहिए. आपको क्या लगता है इसको भारत रत्न मिलना चाहिए? यह देखो माय गॉड. ना आ रहा है तो इसको भी लगेगा ना. लग जाएगा भाई, लग जाएगा.
आगे का सा अभी पहले ऊपर था और नीचे आ गए ना अभी और ज़्यादा लगे। कहाँ पर अपने यहाँ? हाँ यहाँ पर इजाज़त किसने दिया? कहाँ पर? Come on! Come on! Yeah! Dale, Badua! जाऊ
These satellite images of Mumbai tell the stunning story of vanishing water bodies and mangroves over 3 decades. And that in turn speaks to the annual nightmare Mumbai endures. Just why does the city get flooded? Mangroves maintain the integrity of Mumbai's shoreline. Mumbai has lost a large part of its mangrove cover to rampant construction, and it is a pillage in progress as the land-starved city's housing needs grow exponentially. Also why Mumbai's natural stormwater drains, its wetlands and rivers are being mercilessly encroached upon. Just look at the crown jewel in Mumbai's stormwater drainage system, the Methi River. A dividing line between the city and suburbs, the Methi River drains water into the Arabian Sea. The Methi's catchment area has narrowed over time due to reclamation of land for construction. What is left of the Methi is pretty much a sewer, clogged with plastic and debris. The wetlands along the Methi too, these satellite images show, have done the disappearing act. Now Mumbai's man-made stormwater drainage system doesn't fare better. Built around 1860, keeping in mind the population at that time, the British-era system can deal only with 25 millimeters of rainfall per hour at low tide. Which means when rainfall exceeds that limit, coupled with high tide, Mumbai gets flooded. What's worse, the 400 kilometers of underground drains and laterals are choked with garbage and plastic. The much touted Brimstone Ward, the Brihan Mumbai stormwater disposal system, planned in the wake of the 2611 deluge, commissioned 8 pumping stations and 58 other projects. 12 years on, only 5 pumping stations are operational, less than 30 projects are complete. The widening of the stormwater drains to a capacity of 15 millimeters per hour sought for also remains incomplete. While sheer lack of political will, foresight, imagination, and the unholy developer-politician nexus is to blame, here's some food for thought. The next time you chuck a plastic bag into the gutter,